अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्त, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। ये पैनल है हमारे पास, एरर 2 दे रही है मशीन 402 402 जिसको बोलते हैं। काफ़ी मशीनें हैं जिसमें आता है, ये देखें E402। ये एरर किस चीज़ का होता है, इसका हल कैसे करना है, ये मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊँगा। आपने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। छोटी सी वीडियो है, ये बॉडी के तरफ आपने नहीं जाना, यहाँ पे मॉडल क्या लिखा हुआ है इसकी तरफ नहीं जाना, क्योंकि हर मशीन का मुख्तलिफ हो सकता है। लेकिन कार्ड अगर ये वाला लगा हुआ है, सेम टू सेम इस तरह का कार्ड लगा हुआ है और उसमें एरर 402 आ रहा है, तो आपने हल करना है। सबसे पहले आपने देखनी है क्लच की वायरें। ये देख सकते हैं क्लच की तार जो है ये ख़राब हो सकती है, यहाँ पे इसकी पिनें वगैरह निकली हो सकती हैं। यहाँ पर ये लगा होता है, बाज़ का बंदा खींच लेता है, ये जैक बाहर आ जाता है थोड़ा सा, और जब हम ये जैक लगाते हैं तो पूरा लगता नहीं है, फिर भी एरर 2 आ जाता है। अगर जैक पूरा लग रहा है, तारें यहाँ तक, केबल हमारी ठीक है, ये किट तक, ये किट के अंदर तक हमारी जो है अगर ठीक है केबल, तो फिर हमने यहाँ से इसके सेंसर को चेक करना है। उसके बाद लास्ट में इसकी किट के अंदर और कोई चीज़ नहीं लगी हुई, सिर्फ ये सेंसर लगा हुआ है और 2 छोटे कैपेसिटर लगे हुए हैं। ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। आप किसी भी मैकेनिक के पास जाएंगे, इस मॉडल का आपको पार्ट जहाँ से मिल सके उनसे आपने ये किट ले लेनी है, या अगर आप सेंसर लगा सकते हैं तो आप सेंसर ले लेंगे। ये इसके ऊपर देख सकते हैं, इसके ऊपर लिखा हुआ है 49E। ये थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको हम, यहाँ पर ये नहीं दिखा रहा है सही तरीके से, ये देख लें, ये इसके ऊपर 49E लिखा हुआ है। ये सेंसर किसी से इलेक्ट्रॉनिक्स वाले के पास जाके आप ले सकते हैं और यहाँ पर सेम टू सेम तरीके से लगाएंगे, और जब ये लग जाएगा नया तो मशीन आपकी एरर 402 छोड़ जाएगी और ठीक हो जाएगी। एरर 402 हल भी हमारा हो गया, जैसे कि हम यहाँ से इसका सेंसर चेंज करेंगे, मशीन हमारी ठीक हो जाएगी। ये केबल का दोस्तों ने ये केबल कट गई थी यहाँ से इसकी, और बाद में वो लगाते रहे उल्टी सीधी तारें, जिसकी वजह से सेंसर ख़राब हुआ है। अगर इधर सीधी सीधी तारें लगा लेते तो ये सेंसर नहीं ख़राब होना था। लेकिन ये एरर होता है क्लच का, एरर 402। अगर मेरे किसी दोस्त भाई को समझ नहीं आई है तो वो मुझे कमेंट करके पूछ सकता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और भी मशीनें होती हैं हमारे पास, जैसे जुकी, जैक, ब्रदर, सेल के लिए भी आप हमारी शॉप पे विज़िट कर सकते हैं। सिटी हुजरा शाम किम के अंदर मेरी शॉप है, ज़िला उकाड़ा में।